जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। आज के न्यू ब्लॉग में अपन के स्वागत है। राधे राधे। देख सकते हो अपना ऊपर छत में हबन हमन हा अउ मिर्चा सुखा रही ना ओकर ठीठा मन ला तोड़ तोड़ के छिलनी रखत अपन, जो कि मोर बहिनी अउ मैं दोनों झन रखत हन। दोनों बहिनी हा तोड़ तोड़ के अउ ना संगवारी हो एला ना हमन पीसबोन है ना, बुकनी वाले पाउडर बनाबोन मिर्चा पाउडर है ना। और ये तरफ ना हमन धनिया रखे हन। धनिया देख सकते हो, ये उला ना ये धमेला में सुखो रहे संगवारी हो। एला भी पीसबो, धनिया पाउडर बनाबो, एला मिर्चा पाउडर बनाबो। और ये तरफ ला देख सकते हो हमन हा पूरा टंकी पानी पूरा बहा गे ओ मोहित के सेती हरे बहा हे ते संगवारी हो है ना। और ना मतलब एक चीज दिखात हो करगा ढलाई हो इसे ना संगवारी हो, तो देखो पानी भरल है ना। ढलाई होबे ते में करिजवार होई से बे अउना एक तरफ ना संगवारी हो पालम गड्ढा कनात के देख सकते हो। इति भी घर बनी एक तरफ ला दिखात हो हम देखो काना गड्ढा कना है पूरा मुरु निकले हुए है ना। संगवारी हो बहुत सारा मिर्चा है बे, बहुत ही ज़्यादा रही से बे इमे सुखा रहे हमन मिर्चा तेना में छैया ना हो घाम है बिक्र के है ना। और ना संगवारी हो माँ मन ना मार्केट वगैरह गए है ना। तो का लाही तेल आए के बाद में दिखाऊँ तरफ सामान मतलब झोर के रखे है गाड़ी में डाली बर। बाय बाय संगवारी हो।